प्रोफेसर साहब, प्रोफेसर साहब, अरे प्रोफेसर सेठी साहब, जी, मैं बता रहा हूँ वेलकम, आपको, सोसाइटी का सेक्रेटरी तो आपको ही बनना पड़ेगा। नहीं मना। हाँ हाँ सेठी, कल तक तो मुझे सक्सेना बुलाते थे, आज प्रोफेसर, साहब और सेक्रेटरी भी। और इन्हें देखो, आज हमारे बच्चे के घूसे रसगुल्ले नजर आ रहे हैं। पहले बच्चा हेलो करता था तो मुंह मोड़ लेते थे, हैं? अरे वाह मैडम जी, आज हमारी मिसेस की कलाकारी तो आपको ताजमहल से कम नहीं लग रही। वारी दुनिया, हमारे दीवारों पर प्लास्टिक पेंट क्या चढ़ गया, तुम्हारी नजरों में हमारा स्टेटस ही बढ़ गया। हाँ हाँ डार्लिंग जी, आप ही की स्मार्टनेस है, आप ही के कहने पर तो लगवाया था प्लास्टिक पेंट। एशियन पेंट्स ट्रैक्टर इमल्शन आम डिस्टेंपर से 1.5 गुना ज्यादा फैले, यानी खर्चा कम और इज्जत वाह भाई वाह। एशियन पेंट्स ट्रैक्टर इमल्शन, कम खर्चा फुल चर्चा।